अस्सलामुअलैकुम दोस्त। वालेकुम सलाम दोस्त। यार हमें ये गांव छोड़ना पड़ेगा क्योंकि इस गांव में हमारे साथी नहीं रहे। हमारे साथी दूसरे गांव में चले गए हैं। हमें भी दूसरे गांव में जाना होगा। हाँ यार तुम सही कह रही हो, हमें दूसरे गांव में जाना होगा। मैं सामान वगैरह पैक करती हूँ, फिर हम दूसरे गांव में जाते हैं। मेरे बच्चे जो हैं वो भी कल से भूखे हैं, उनको भी खाना खिलाना है और फिर बाकी काम भी करने हैं। तुम चलो ना, हम कहीं और अपना घर ढूंढते हैं। हाँ हाँ यार, असल में हमारा जो घर था ना वो बिक गया हुआ है यार। पता नहीं उधर किसने अपना डेरा लगा लिया हुआ है। खैर